हेलो दोस्तों, उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, सर्दियां आ चुकी हैं, यानी सर्दी, ज़ुकाम, नज़ला और सीने में बलगम जमना ये आम हो गया है। तो इसी परेशानी को दूर करने के लिए मैं आपके लिए एक नुस्खा लेके आया हूँ, जो कि बहुत ज़बरदस्त है। सर्दी, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, अगर सीने में आपके बलगम है तो वो उसको निकाल देगा। तो चलिए मैं आपको नुस्खा बता देता हूँ। अगर आपने मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक और सब्सक्राइब कर लें। तो सबसे पहली चीज़ हमें चाहिए होगी वो लौंग। आप 5-6 लौंग ले लीजिए। और दूसरी चीज़ जो है अपन को चाहिए काली मिर्च, ये भी 5-6 आप ले लीजिएगा। तो तीसरी चीज़ जो होगी वो दालचीनी, छोटा सा टुकड़ा ले लीजिएगा इसका आप। चौथी चीज़ जिसकी ज़रूरत पड़ेगी वो है अदरक। तो इन सब चीज़ों को आप जो है भून लीजिएगा एक पैन में। फिर इसको जो है अच्छी तरह कूट लीजिएगा। याद रखिएगा अदरक का आपको जूस निकालना है खाली। तो उसे अलग घिस कर आप उसका रस निकाल लीजिए और बाकी जो चीज़ें हैं उनको आप पीस कर पाउडर बना लीजिए। अब इसमें आप 1 चम्मच जो है शहद में डालिएगा और 1 चुटकी नमक और हल्दी भी डाल दीजिएगा। फिर ये आपका जो है नुस्खा तैयार हो जाएगा। ये कफ सिरप की तरह काम करेगा। आप इसे ले सकते हैं थोड़ा सा, आधा चम्मच, जब अगर आप इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हो। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई हुई। लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।